इम्पोर्टेंट, इनका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि पी कार्स में अगर बहुत सारी गाड़ियां वायलेट कर रही हैं तो उसको कैसे रोकेंगे। अगर बहुत सारे लोग दिल्ली के अंदर इसको वायलेट करना चालू कर देते हैं, दिल्ली की जनता इसको एक्सेप्ट ही नहीं करती है, तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते, फिर आप दिल्ली के सारे लोगों को चालान नहीं कर सकते। लेकिन जैसा मैंने बार बार कहा कि दिल्ली की जनता से अपील है कि ये आपके बच्चों के लिए है, ये आपके लिए, हम सब लोग खांस रहे हैं, कोई फायदा नहीं है, हमारे अपनी सेहत के लिए, हमारे अपने पर्यावरण के लिए। अगर जनता इसको एक्सेप्ट करती है और कुछ लोग वायलेट करते हैं, उसको इंप्लीमेंट किया जा सकता है, उसको इन्फोर्स किया जा सकता है। अगर लार्ज स्केल पे जनता इसको कर देती है, वो वायलेट करती है, तो इसको फिर थोड़े दिन के बाद बंद ही करना पड़ेगा और तो कोई चारा नहीं।